वन। जय हिंद दोस्तों। जो भी कैंडिडेट आसाम राइफल कलर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं अपना कुछ एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि कैसे मेरा 52 वर्ड पर मिनट के हिसाब से मेरा पिछली भर्ती में क्लियर हुआ। इसके जो भी कैंडिडेट नए हैं उन्हें तो नहीं पता है कि वहाँ स्किल टेस्ट कैसे होता है, लेकिन जो भी कैंडिडेट पुराने हैं उन्हें तो पता है कि वहाँ स्किल टेस्ट कैसे होता है। वहाँ पे जो स्किल टेस्ट होता है मैं उसके बारे में थोड़ा सा बता दे रहा हूँ कि वहाँ लाइन बाय लाइन होता है और लाइन के एंड में हमें एंटर की प्रेस करना है। और जो भी नए कैंडिडेट हो या पुराने कैंडिडेट हो, घर पे पता चलता है कि 50 वर्ड पर मिनट आ रहा है, 55 वर्ड पर मिनट आ रहा है, और वहाँ जाने के बाद ये होता है कि 35 वर्ड नहीं निकला। कुछ तो गलती होता है कि जैसे थोड़ा सा डर की वजह से नहीं होता है, कुछ ऐसा होता है कि प्रैक्टिस की वजह से। जैसे आप लोग जो भी हैं घर पे टाइपिंग मास्टर पे करते हैं और यहाँ पैराग्राफ वाइज मिलता है, थोड़ी सी प्रैक्टिस में कमी हो जाती है। तो मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेस्ट एंड बेस्ट वेबसाइट बताने वाला हूँ जो बिल्कुल आसाम राइफल के जैसा है। उस पर आप लाइन बाय लाइन प्रैक्टिस कर सकते हैं और अंत में एंटर की डाल सकते हैं। तो चलिए मैं उस वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ। जा रहा हूँ आप लोगों के मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर में जो भी आप लोगों को सर्च इंजन होगा, क्रोम होगा, गूगल होगा, उस पर सिंपली जाके typingtest.com सर्च कर लेना। इसका जो पहला पेज ओपन होगा उसको क्लिक कर लेंगे। उसके बारे में मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं तो जैसे आप लोग घर पे टाइपिंग मास्टर में करते हैं अलग अलग टाइमिंग लगा के, वैसे आप लोग इसमें कर सकते हैं। जैसे 1 2 3 4 5 10 मिनट का दिया हुआ है, इसमें आप लोग कर सकते हैं। इसमें अलग अलग पैराग्राफ दिया हुआ है, जैसे इजी टेक्स्ट है, मीडियम टेक्स्ट है, हार्ड है, सर्टिफिकेट वाला है, या कोई प्रोफेशनल हो वो भी कर सकता है, कोई स्टोरी टाइपिंग वो भी कर सकता है। इसके अलावा इसमें बहुत सारी चीज़ें दिया है जो आपके स्पीड को बिल्डअप कर सकता है। इसमें बहुत सारे ऑनलाइन गेम हैं और ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आप लोगों को पैसा नहीं देना है। तो मैं इसमें आप लोगों के लिए एक डेमो करके दिखाऊंगा कि कैसे देना है, और इसके एंड में आप लोगों को एनालिसिस करके देगा कि आप लोग को जैसे उसमें दिया जाता है। लास्ट को फिर